हेलो दोस्तों, आज हम बात करते हैं कफ सिरप एम्ब्रोडिल एस की। यह कफ सिरप यूज होता है बलगम को पतला करने के लिए, जिसके अंदर कंटेंट्स हैं, कंपोजिशन दे रखी है। एम्ब्रोक्सल है 15 mg पर 5 ml और साल्बिटामोल सल्फेट है 1 mg पर 5 ml। यह मेनली यूज होता है बलगम को पतला करने के लिए और इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं, जैसे कि हेडेक होना या फिर थोड़ा सा नोसिया टाइप। एम्ब्रोडिल एस कफ सिरप जो कि बनाया जाता है अरिस्टो फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड द्वारा।